बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किचन विद महा। आज मैं आपको बताऊंगी कि यखनी कैसी बनाई जाती है। ख़ास तौर पे उनके लिए ये यखनी के जिनको खांसी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, खांसी ना रुक रही हो, खांसी बहुत ज़्यादा हो, तो आप अगर बकरे की यखनी पियेंगे तो आपकी खांसी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। तो बकरे की आपने यखनी कैसे बनानी है, आपने कुकर लेना है और इसमें आपने प्याज डालनी है। आपने एक प्याज काटने, तकरीबन आधा किलो है बकरे का गोश्त ना, आधा किलो बकरे का गोश्त है। मैंने एक प्याज डाली है और आधा किलो मटन और अदरक और लहसुन का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है और थोड़ी सी काली मिर्च, ठीक है, थोड़ी सी डाल दें और थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी। अब आपने पानी डाल देना है, इतना पानी डालना है कि अच्छे तरीके से ना गाढ़ी गाढ़ी यखनी निकल आए, बस गोश्त अच्छे तरीके से डिप हो जाए और बाकी थोड़ी यखनी बन जाए। ठीक है, ताकि खाली सी यखनी बने। देखिए मैंने अच्छे तरीके से डिप कर दिया। तमाम चीज़ें डाल के, पानी डाल के अब आपने इसको बंद कर देना है और वेट के लिए लगा देना है। आपने यखनी बनाने के लिए मैंने सारा सामान डाल दिया था, अब चला दी है। ठीक है, अब इसको जब ये सीटी बजना शुरू होगी उसके बाद आपने टाइम नोट करना है। मटन है तो आप 10 मिनट लगाएं वेट। ठीक है, 10 मिनट के बाद आपने बंद कर देना है और आपकी यखनी भी तैयार हो जाएगी, गोश्त भी गल जाएगा अच्छे तरीके से। ये ख़ास तौर पे यखनी उन लोगों के लिए है जिनको खांसी, मुख्तलिफ सिरप इस्तेमाल करते हैं पर खांसी नहीं जाती। तो अगर वो बकरे की यखनी हर तीसरे दिन पिए ऐसे बना के, तो इंशाल्लाह उनकी खांसी जल्द चली जाएगी। ठीक है, अब बनते हैं फिर आपको दिखाते हैं। इसको 10 मिनट के लिए वेट लगाना आपने। सीटी बजना स्टार्ट हो गई है, 10 मिनट के लिए वेट लगाएंगे हम सीटी बजने के बाद। देखें ये यखनी तैयार हो गई है। अब हमने क्या करना है, यखनी को इसको छान के यखनी देनी है और बोटियाँ जिसको खांसी हो आपने उसे खिला देनी है। ठीक है, ऐसे आपने इसको छान लेना है, जिसको भी खांसी हो आपने उसे दे देना है। ठीक है, ऐसे आपने छान लेना है। यखनी ज़बरदस्त बकरे की, और आपने इसे पीनी है, इंशाल्लाह खांसी ठीक हो जाएगी आपकी। देखिए ज़बरदस्त यखनी बन गई है। ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। और यखनी बनाइएगा और जिन्हें खांसी हो वो ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। ओके, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और दुआ में मुझे बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।